मुन्नी चिड़िया के स्कूल में स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराने के लिए रैली निकालने के लिए स्कूल के सभी बच्चों को सुबह सुबह जल्दी उठकर स्कूल आने के लिए बोला था। मुनमुनी चिड़िया अपने घर आती है तो और टुनटुनी चिड़िया को बताती है, कल हमें हमारे स्कूल में कल सुबह जल्दी जाना है, वो भी नए नए कपड़े पहनकर। अगले दिन सुबह सुबह मुनमुनी चिड़िया अपने स्कूल की ओर जा रही थी, पर उसकी तरफ एक तेज रफ्तार में ट्रक आता है और चिड़िया के ऊपर से ट्रक निकल जाता है। आसपास के लोग मुनमुनी चिड़िया को अस्पताल ले जा पाते, जिससे पहले ही मुनमुनी चिड़िया मर चुकी थी, पर उसकी आत्मा अभी भी भटक रही थी उस ट्रक के मालिक से अपना बदला लेने के लिए। मुनमुनी चिड़िया पहले अपने घर जाती है